यार सीटिया उठ रहा है तो सस्पेंशन सीट है। हेलो वाह रे वाह। इस पॉइंट में सीट में देख रहे हैं सस्पेंशन वो सीधे 1,20,000 एक सीट। ड्राइवर के सीट। तू अब ले लिया ट्रेनिंग इसमें। फिर क्या दिक्कत, देखेंगे तो चलेंगे, मिरर अटैच होगा तो सब लोग चलेंगे। अभी तू कहाँ जाएंगे? 20,000 ड्राइवर का। सीट का 1,20,000। हाँ पहले वाला साइड ही है। पहले वाला से ये अप डाउन है ना? नहीं, वो डाउन फर्स्ट वाला। ये वाला हाँ वो करने पर नीचे आ जाएगा। ये जंप करेगा वो, देखने नीचे है। आ गया पूरा। आपको जितना चाहिए ऊपर कर लीजिए, पूरा सस्पेंशन है एकदम। अभी यहाँ से खाली सीट निकलेगा, यहाँ से पूरा सेट आएगा जाएगा। चलिए चलते हैं। चलिए लगा दीजिए। नहीं, वो थोड़ा ग्रीसिंग होगा। यार मैं उस बार कहाँ लगल फास्टैग का जरूरत है कि लग के आया है। अच्छा लग के आया है। माइनिंग में कौन फास्टैग की जरूरत है?